अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे पास आया लोन 2022 मॉडल है। तो कस्टमर की कंप्लेन ये थी कि गाड़ी मिसिंग आ रही है। तो जब मैंने इसको स्कैनर लगाया, स्कैनर लगाने के बाद देखा तो इसमें डीटीसी में सिलेंडर 5 का मिस फायर दे रहा था और रफ आइडलिंग आ रही थी। जब ये एवलोन कैमरी किसी भी न्यू मॉडल जो होते हैं, एवलोन हो कैमरी हो, तो इनमें जब भी मिस फायर आएगा तो एक तो इनकी चेक लाइट ऑन हो जाएगी, ठीक तरह से गाड़ी रेस भी नहीं लेगी, और दूसरा इसमें जो है इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक का नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, ट्रैक्शन कंट्रोल की लाइट भी ऑन हो जाएगी इसमें, और इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक का भी नोटिफिकेशन देना शुरू हो जाएगा। तो जब एबीएस में फॉल्ट चेक करेंगे तो उसमें भी ECU माल फंक्शन आएगा। ये न्यू कैमरी वगैरह एवलोन वगैरह इनमें ये कॉमन फॉल्ट होता है। इनमें किसी में भी अगर ऑयल टाइम पे चेंज ना किया जाए, इसके स्पार्क प्लग टाइम पे ना चेंज किए जाए तो ये फ़ॉल्ट आते हैं। तो जब मैंने इसको डायग्नोस किया था तो ये मुझे सिलेंडर 5 में मिस फायर दे रहा था। तो अभी मैं लाइव डेटा में गया हूँ, आपको चेक करवाता हूँ। तो ये अभी तो आपको दिखाता हूँ मैं। ये देख सकते हैं इसमें सिलेंडर 5 में मिस फायर दे रहा है, और कभी कभी एक सिलेंडर 1 में भी ना ऐसे मिस फायर देना शुरू हो जाता है। तो अभी मैं इसका इनटेक मैनिफोल्ड खोलूँगा और प्लग देखूँगा इसके प्लग कैसे हैं। अगर कॉइल ख़राब हो तो वो फ़ौरन से अलग बताता है कि कॉइल A B C ख़राब है कोई भी। तो अगर स्पार्क प्लग में प्रॉब्लम हो या नीचे इसके वाल्व लीक हो जाएं या उसमें कोई कचरा आ जाए तो इस वजह से ये मिसिंग आ जाती है। इसकी कॉइल की वजह से इसकी मिसिंग नहीं होती। हाँ, कॉइल की वजह से ऐसे मिस फायर नहीं होता। अगर कॉइल ख़राब हो जाए तो वो तो मिस फायर इसका डायरेक्ट से अंदर कंप्यूटर जब DTC चेक करेंगे तो उसमें डायरेक्ट कॉइल का ही बताएगा, सिलेंडर का नहीं बताएगा। कैसे सिलेंडर में मिस फायर है वो डायरेक्ट इसका ना फॉल्ट देगा कॉइल वगैरह का। देख सकते हैं कि मैं इसके प्लग खोल लिए हैं। अभी बाहर निकाल लूँ इन प्लगों को। बाहर निकालने के बाद आपको मैं चेक करवाता हूँ अभी इनमें क्या फॉल्ट था। ये देख सकते हैं ये एक प्लग का एक सिरा ही ऊपर से उड़ चुका है, 1 नंबर का और 3 नंबर का। ये 2 प्लग थे, 1 नंबर का और 5 नंबर का। ये 2 प्लग ऐसे थे जिनका ये ऊपर से ना सिरा ही उड़ चुका था, और बाकी जो है 2, 4 और 6 ये सारे ठीक थे। 3, 2, 4 और 6 ये ठीक थे। 1 नंबर और 5 नंबर के स्पार्क प्लगों का सिर ही ऊपर से उड़ चुका था। तो अभी मैं इसको नए प्लग मंगवाता हूँ, वो लगाने के बाद आपको सारी इसका सिस्टम चेक करवाता हूँ। वीडियो को एंड तक देखें, इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट फॉल्ट जो मिला है वो मैं आपको चेक करवाता हूँ। प्लग चेंज करने की वजह से ना इसके में फ़ॉल्ट इसका ख़त्म नहीं हुआ था प्लग चेंज करने के बाद भी। तो वो मैंने कैसे ठीक किया वो भी आपको दिखाऊँगा। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, ये आपको बहुत हेल्प करेगी वीडियो न्यू कैमरी एवलोन में ना इनका फॉल्ट ठीक करने में। तो प्लग मैंने लगा के इनटेक मैनिफोल्ड फिक्स करके तो स्कैनर लगाया है। इसका थ्रॉटल भी मैंने साफ़ किया था, वो भी रीलर्न करूँगा। और अब मैंने ये प्लग लगाने के बाद ना जो इसके DTC आ रहे थे इनको अरेज करूँगा। DTC अरेज करने के बाद ये ऊपर जो इनटेक मैनिफोल्ड ट्यूनिंग वाल्व का जो आ रहा था, ये तो फिशें वगैरह उतारी थी मैंने तो उसकी वजह से आ रहा था। तो अभी मैंने इसका DTC अरेज कर दिया। देख के चेक इंजन चली गई है, ट्रैक्शन कंट्रोल की लाइट भी चली गई है और नोटिफिकेशन भी ख़त्म हो गया। ये अभी मैं इसका थ्रॉटल लर्निंग कर रहा हूँ। करने के बाद जब मैंने इसको चेक किया तो गाड़ी में फिर से भी वही प्रॉब्लम थी, मिसिंग इसकी वहीं की वहीं खड़ी हुई थी, ख़त्म नहीं हुई थी प्लग चेंज करने के बाद भी। आपको चेक करवाता हूँ। ये अभी लर्निंग वैल्यू रीसेट की है ना तो गाड़ी स्टार्ट किया। देख सकते हैं RPM इसका फ्लैक्चुएशन करना शुरू हो गया और 1200 पे खड़ा हो गया। तो जब गाड़ी थोड़ी सी और गर्म हुई है तो उसके बाद इसने फिर से प्रॉब्लम करना शुरू कर दिया। तो अब मेरे पास थी AC डेल्को, मैंने फिर से इसका इनटेक मैनिफोल्ड खोला है और इसमें ये AC डेल्को ना बखाक बोलते हैं इधर सऊदीया में इसको, ये मारी है मैंने 1 नंबर में, 3 नंबर में और थोड़ी थोड़ी बाकी सारी में मार दी थी। ये बखाक मैंने मारने के बाद तकरीबन गाड़ी को 1 घंटा ऐसे रहने दिया। 1 घंटे के बाद फिर मैंने ये देख सकते हैं मैंने इसमें 5 नंबर में पहले मारी है। इसी तरह मैंने 1 नंबर में भी ज़्यादा मारी है, 5 नंबर में भी ज़्यादा मारी है, और बाकी जो है 2, 3 और 6, 4 और 6 मारने के बाद गाड़ी को 1 घंटा रेस्ट देने के बाद ये बखाक अंदर रही है। उसके बाद मैंने गाड़ी को सेल्फ मारा है, अंदर से सेल्फ मार रहा हूँ। आप देख सकते हैं इसमें से ये बखाक निकल रही है।
बखाख निकलने के बाद इसको मैं प्लग दोबारा से फिट करूँगा। ये अच्छी तरह जब ये अंदर से बखाख निकल गया, प्लगों को मैंने दोबारा से लगाया, इनटेक मैनिफोल्ड वापस फिट किया। अभी उसके बाद मैंने गाड़ी स्टार्ट किया। देख सकते हैं अभी बिल्कुल गाड़ी ओके हो गई है। 0% इसमें मिस फायर है, मार्जिन मिस फायर लोड भी देख सकते हैं 0.5 है, और जो है मिस फायर मार्जिन 90 के पास चला गया। तो वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये कैमरी एवलॉन में कॉमन फॉल्ट है, अगर ब्लॉक चेंज करने के बाद इसका फॉल्ट ना ख़त्म हो तो फिर आप भी ऐसी डल को लगा के इसको आधा घंटा छोड़ने के बाद ना फिर से गाड़ी को सिर्फ मार के जब निकल जाए तो दोबारा से फिटिंग कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।